हेलो गाइस, तो आप लोग कैसे हैं। ये है सेंट्रो हुंडई और कस्टमर बोल रहा था कि मेरा टायर से आवाज़ आ रहा है राइट साइड से। तो मैं अभी इसको चेक किया तो इसका टायरेट गया हुआ है। तो इसमें टायरेट में बहुत पल्ले हो चुका है, तो मैं टायरेट चेंज करने वाला हूँ, तो दूसरा मंगा रहा हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं दूसरा मंगा लिया हूँ। अब इसको इसमें इंस्टॉल कर दूँगा और सेट कर दूँगा। तो इसको अभी खोलते हैं। तो अभी इसको खोल कर उसको न्यू वाला को इंस्टॉल करूँगा इसमें। तो इसको खोल लिए हैं और दूसरा इंस्टॉल कर रहा हूँ। आप लोग देख सकते हैं, और वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।